सो आज मैं अपने गार्डन में ऐड कर रहा हूँ स्पाइडर प्लांट, जो कि मैं 50 रुपीज़ में लेके आया हूँ। ये एक इंडोर प्लांट है। ये आपको 100 से 200 तक का मिल जाएगा। ये मेरे को कई रेट में मिला, पर थोड़ा ढूंढने पे मेरे को 50 रुपीज़ में भी मिल गया। सो ये अपने आप ही छोटे छोटे स्पाइडर प्लांट प्रोड्यूस करता रहता है, अगर आप इसको एक अच्छे सॉइल मिक्स और एक अच्छे पॉट में लगाओगे। अब इसके पुराने घर में से निकाल के इसको नए घर में लगाते हैं। सो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये 20 रुपीज़ का प्लास्टिक पॉट, काफ़ी सुंदर सा। इसको मैंने सॉइल मिक्स से भी भर रखा है। अब इसका फटाफट से पुराना घर निकालते हैं। बहुत ही ईजिली आपको ये इसका पुराना घर रिमूव करना है, क्योंकि इसमें कभी कभी जड़ भी फंस जाती हैं पौधों की। और ये मैंने देखा ये रेड सॉइल मिला हुआ। अभी ये रेड सॉइल भी हमको रिमूव करनी पड़ेगी, क्योंकि रेड सॉइल बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है प्लांट्स के लिए। मैंने बिल्कुल 100% सॉइल रिमूव कर लिया। आप कम से कम 50 से 90% तो सॉइल जरूर रिमूव करना, क्योंकि रेड सॉइल अच्छी तरह रूटिंग नहीं होने देती है। अब हम अपना पॉट लेंगे, इसके बीच में जगह करेंगे, अपने प्लांट को रखेंगे, इसकी जड़ को अच्छी तरह फैला लेंगे, क्योंकि काफी बड़ी जड़ है। और फटाफट से इसकी नीड के अनुसार इसमें मिट्टी भर देंगे, अच्छी तरह कवर कर देंगे। पौधे को बीच में रखते हुए पूरी तरह मिट्टी भर के इसको दबा के तैयार है अपना पौधा अपनी नई जगह जाने।